हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं इसके राइडर न्यू वीडियो के साथ। तो चलो दोस्तों, चलते हैं एक न्यू वीडियो में। और आप सब कैसे हो कमेंट करके बताना। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो आज हम निकले हैं शाम के टाइम, क्योंकि आफ्टरनून में थोड़ी सी धूप होती है और गर्मी भी ज़्यादा थी। जो छोटा मोटा काम था वो सब ख़त्म करके मैंने कहा एक राइड पे निकलते हैं। बाकी सारे दोस्त हो रहे हैं बिज़ी, तो मैंने कहा कोई नहीं, मैं निकलता हूँ और देखते हैं थोड़ा बहुत काम वाम जो है आगे वो भी करते हैं और निकलते हैं दोस्तों। और दोस्तों दिल्ली में थोड़ा सा अभी हमारा 15 अगस्त आने वाला है, तो इस टाइम बहुत ज़्यादा पतंगे उड़ती हैं। तो मांझे से थोड़ा सा दूर रहें और सेफली बाइक चलाएं, क्योंकि इस टाइम में इसीलिए थोड़ा सा अपने इस साइड में बहुत ज़्यादा पतंग उड़ती हैं और यहाँ पे जो है कम है। तो इसलिए मैंने सोचा कि यहाँ पर हमें राइड करनी चाहिए, क्योंकि हमें सेफली राइड करेंगे तभी तो मज़ा आएगा। वरना अगर कुछ भी प्रॉब्लम आ गई तो दिक्कत हमें होगी। तो इसलिए मैंने सोचा थोड़ी सी दूर जाके हम राइड स्टार्ट करते हैं। ओ, स्प्लेंडर इतनी तेज चलती है, क्या बात है, पता नहीं था, आज पता चल गया। अच्छा, मतलब इसमें जो है एक्सट्रीम बाइक है, उसमें कलर इसका चेंज हो गया है। मतलब ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छी बाइक है। मतलब स्पोर्ट लुक में एक अच्छा वाला लुक बनाया है। बाकी दोस्तों रेड लाइट के बाद मिलते हैं आपको। तो दोस्तों इस बाइक में निकल रहे हैं क्योंकि इस भाई ने सर्विस कराई है। मतलब अलग ही लुक बना रखा है इसका, काफ़ी अच्छा है। मतलब मॉडिफिकेशन तो कराने की नीड ही नहीं है इसके अंदर। ऑटोमेटिकली इसमें फ्रंट में ABS भी दे रखा है। इसमें आग लग रही है क्या? ओह माय गॉड, आवाज़ भी अच्छी है। 155 सीसी। दो 250 सीसी है दोस्तों ये। ढाई सौ सीसी में भी आने लग गई, जब भी इसका लुक जो है काफ़ी अलग था। मज़ा आ गया। मतलब यार 250 में भी आने लग गई अभी, वरना 125 में ही आ रही थी ये। और पिकअप भी जहाँ तक है इसका काफ़ी अच्छा ही होगा। अच्छी बाइक है। तो दोस्तों देख रहे हो कितना साउंड बढ़ा रखा है इसने। ओहो, अभी बस ठुक जाता, बच गया बस, और ना भी हो जाती इसकी पट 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 पट। अरे आराम से भाई।